बच्चों में बार बार बुखार आ रहा है, सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है, इम्यूनिटी बहुत लो है, तो कौन सी दवा कारगर रहेगी? कुछ ऐसी होम्योपैथिक दवाएं हैं जो बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत हेल्पफुल हैं। जैसे आयरन मेटाबॉलिज्म नहीं हो पा रहा है, आयरन की कमी आए या कैल्शियम की कमी आए, तो उनके लिए भी कुछ होम्योपैथिक दवाएं हैं जिससे इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी और साथ ही साथ ये बुखार, सर्दी खांसी जुकाम इस टेंडेंसी को ख़त्म करने की भी दवाएं हैं और बच्चों की इम्यूनिटी बूस्ट करके उन्हें स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही कारगर होम्योपैथिक दवाएं हैं। तो जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं डॉक्टर गरिमा गौरव अग्रवाल आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। बच्चों से जुड़ी जानकारी और उनके लिए कौन कौन सी दवाएं आप घर पे रखकर उनको स्वस्थ रख सकते हैं, यदि ये जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि बच्चों में बार बार बुखार आने की समस्या है, रिपीटेड आ रहा है, तो चिरायता है एक बहुत ही उपयोगी दवा जो इस बुखार आने की टेंडेंसी को ख़त्म करता है। यदि आयरन की कमी आ रही है, आयरन मेटाबॉलिज्म सही नहीं हो रहा है, तो फेरम फॉस के रिजल्ट्स अच्छे हैं। और उसी तरह यदि कैल्शियम की कमी आ रही है, बच्चों में हड्डियां प्रॉपर जुड़ नहीं रही हैं, कैल्शियम की कमी है, तो कैलकेरिया फॉस जैसी मेडिसिन है जिनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। अब बच्चों को यदि बार बार बुखार आता है, एंटीपायरेटिक या एनाल्जेसिक एंटी इन्फ्लामेटरी बार बार रिपीटेड देनी पड़ती है, जैसे गले में सूजन हो जाए, कान में नाक में सूजन हो, दर्द बना रहे, जैसे कुछ गड़ रहा है गले में, तो उस कंडीशन के लिए टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया यानी गिलोय बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसको कैसे देना है, क्या डोजेस रहेंगे, पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है। इसके लिए आप हमसे ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपनी क्वेरीज भेज सकते हैं, डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन कंसल्टेशन के लिए नंबर दिया हुआ है। तो इस वीडियो को हम यहीं कंप्लीट करते हैं। जल्द ही मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको अगले वीडियोस की अपडेट मिलती रहें। Stay connected to stay healthy. Thank you.